अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शेफ़ मैमी जी और ये है मेरे पापा। अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे। कमाने वाले की, पकाने वाले की, खाने वाले की। हर घर का एक सवाल, आज खाने में क्या है। तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी रेसिपी बनवाने का मौका पाएँ। तो आज मैं आपकी रेसिपी ऐसा सर्दियों से बचने का राज लेकर आई हूँ। मतलब सर्दी लगने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। इतनी खालिश चीज़ें घर की बिल्कुल आम है। पूरी कोशिश करूँगी कि आप इसको बनाएं और बना के फीडबैक दें। अब यहाँ पर सबसे अहम चीज़ आ जाती है जो कि लौंग है। इतने फ़ायदे हैं इसके, आपकी सोच नहीं है। अदरक है, इसके इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं। और साथ में छोटी इलायची है ये मेरे पास, कुटी हुई। जो साबुत गोल धनिया होता है कुटा हुआ, इसको मैंने ले लिया। हल्दी इतनी फ़ायदेमंद है। दालचीनी के टुकड़े हैं, ये इतने फ़ायदेमंद है। शक्कर या गुड़ आप ले सकते हैं इसकी। और जो काली मिर्च है ये भी। अब आप इसी से अंदाज़ा लगाएं कि ये मैं तकरीबन 1.5 कप बना रही हूँ, तो ये इसमें कितनी कितनी चीज़ें जाएंगी। ये दालचीनी है, ठीक है। इसको मैंने 2 से 3, ये आपके सामने ये नज़र आ रही है। और तकरीबन कोई 8 से 10 दाने जो काली मिर्च है ये ले लेंगे। और इस साथ ही इसके अंदर लौंग है, वो भी तकरीबन 4 से 5 6 लगा लें जस्ट ये, ठीक है। इस तरीके से लेंगे। और ये अदरक के छोटे छोटे टुकड़े हैं मेरे पास, ये भी बिल्कुल थोड़ा सा मैंने लिया है। 2 से 3 मैंने सब छोटी इलायची ली है। और ये एक साइड पे रखते हैं, ये मैं बताती हूँ वो कितने थे। अब यहाँ पर इसको आपने ना हल्का सा कूट लेना है, जिसको आप बोल दो। बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना, बहुत ज़्यादा इसको जूसी नहीं करना, ठीक है। हल्का सा इसको पीस लेना है, ताकि हम इसमें गर्म पानी में ऐड करें तो वो अच्छे से घुल जाए, मिल जाए। इसका सारा रस हम इसमें से निकाल लेंगे। अब ये मैं कितना बना रही हूँ, 2 कप आपने सिंपल पानी लेना है। और साथ में इसके अंदर ये जो मैंने अभी पीस लिया था ना, हल्का सा इसको समझ ले के दरदरा किया है, ठीक है। हल्का सा कूटा है, तो इसमें अब आपने ऐड, अब इसका सारा रस हमने निकाल लेना। और इसके बेशुमार फ़ायदे हैं जो हमने इंशाल्लाह पूरी सर्दियों में इसमें यूज़ करने हैं। गुड़ और जो शक्कर होती है ना, वो आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके इतने ज़्यादा बेनिफिट हैं। हल्दी बिल्कुल हाफ़ चाय का चम्मच था, बिल्कुल थोड़ा सा। और साथ में जो धनिया पाउडर था वो भी बिल्कुल हाफ़ चाय का चम्मच था। अच्छा, यहाँ पर जो है ना, ये अच्छे से इसको पकाना है। और जैसा कि आपको पता, मैं सबकी रिक्वेस्ट रेसिपी बनाती हूँ। आप भी कमेंट करके अपनी फेवरेट रेसिपी कराएं, फिर मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी वही बनाऊंगी। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे। कमाने वालों की, पकाने वाले की, खाने वालों की। ये जो था ना, मैंने 1/2 कप अच्छे से इसको पकाया। इसको छान के इसको सर्व करें, इसको पिए सुबह भी खाने के बाद और शाम भी। तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। और अगर आप चाहते हैं कि हम नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाएं, तो जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें और मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।